गैस तो देखिए फर्स्ट इनॉग्रेशन इतना चौथा लाइक पीस मिला है। तो मैंने यहाँ पे जो कि फिशिंग रोड को लगा के रखा है, तो देखते हैं मछली आया कि नहीं आया, उठा के देखते हैं। गैस देखिए इतना बड़ा लाइक पीस मिला है, तो ये मछली है। खाना तो गैस देखिए हम लोग का लास्ट ऑप्शन ये है ना ही, हम लोग कुछ बर्तन ताली लेके आए तो अभी पेप्सी बोतल से हम लोग पका के खाएगा।